आपका अगला गुरु कौन है? राजन देखिए, वह कुरर पक्षी मांस का टुकड़ा लेकर उड़ रहा है और दूसरे पक्षी उसे छीनने के लिए उसका पीछा कर रहे हैं। देखिए, जैसे ही उसने वह मांस छोड़ दिया, सभी पक्षी उसके पीछे चले गए और कुरर पक्षी शांतिपूर्वक आकाश में उड़ गया। राजन, यही मेरा एक गुरु है, कुरर पक्षी। जब तक उसके पास मांस था, उसे संघर्ष और कष्ट सहना पड़ा, पर जैसे ही उसने उसे छोड़ दिया, उसे तुरंत शांति मिल गई। अर्थात वस्तुओं का मोह ही दुख का कारण है। हाँ राजन, जो व्यक्ति आसक्ति छोड़ देता है, वह तुरंत शांति का अनुभव करता है।